तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उदित खन्ना और स्वागत है आप सभी का उदित खन्ना के व्लॉग्स में। तो चलिए आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो स्वागत है आप सभी का एक और नए व्लॉग में, एक और नए वीडियो में, एक और नई ट्रेन जर्नी में। तो आज मैं आप सभी के सामने एक और नई ट्रेन जर्नी लेकर आया हूँ, एक और नया एक बढ़िया सा एक ट्रैवल व्लॉग लेकर आया हूँ। और आज की हमारी जो जर्नी होने वाली है वो होने वाली है गुजरात से लेके महाराष्ट्र तक। जी हाँ, गुजरात से लेके महाराष्ट्र तक, गुजरात के अहमदाबाद से लेकर मेरी फेवरेट सिटी, सपनों के शहर, सपनों का शहर, सिटी ऑफ ड्रीम्स, मुंबई तक। तो अहमदाबाद से लेकर मुंबई तक हमारी जर्नी होने वाली है, मुंबई के मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन तक। जी हाँ, पिछली बार जब मैंने जर्नी की थी तो मैं रतलाम से गया था, रतलाम से मैंने बांद्रा टर्मिनल तक जर्नी की थी पिछली बार जब मैं गया था। तो इस बार मैंने सोचा इस बार क्यों ना बांद्रा टर्मिनल रेलवे स्टेशन से भी आगे जाया जाए। तो इस बार मैं जर्नी करने जा रहा हूँ अहमदाबाद से लेकर मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन तक। कौन सी ट्रेन में? 12268 हापा मुंबई सेंट्रल दुरंतो एक्सप्रेस में। जी हाँ, हापा मुंबई सेंट्रल दुरंतो एक्सप्रेस में। ये वही दुरंतो एक्सप्रेस है जो कि अहमदाबाद के बाद बिल्कुल नॉन स्टॉप भागती है, कहीं नहीं रुकती, बीच में किसी भी स्टेशन पे नहीं रुकती, सारे स्टेशन स्किप मार देती है, अपना तांडव दिखाती है, अपना एक्शन, अपना तांडव मचाती है, तांडव दिखाती है रूट पे, रात के टाइम निकलती है। तो इसी ट्रेन में मेरी जर्नी होने वाली है अहमदाबाद से लेके मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन तक। ये ट्रेन डेली चलती है, ये डेली हापा से रात को 8:05 पे निकलती है, अहमदाबाद से होती भी जाती है। तो 12268 हापा मुंबई सेंट्रल दुरंतो एक्सप्रेस, इस ट्रेन में एक कोच जो है वो एक सेकंड सीटिंग का है, मतलब 2S सेकंड सीटिंग का है। दिखने में मतलब जनरल कोच है, लेकिन मतलब एक नॉन एसी वाला कोच कह सकते हैं, एक सेकंड सीटिंग वाला कोच है जिसमें आप अपना लेट के या बैठ के आप जा सकते हैं। तो एक कोच ये है, इसका किराया है 340 रुपए अहमदाबाद से लेकर मुंबई सेंट्रल तक। और इस ट्रेन में एसी इकोनॉमी का कोच है, एसी इकोनॉमी का किराया है इसका अहमदाबाद से लेकर मुंबई सेंट्रल तक, वो है 1235 रुपए। इस ट्रेन में थर्ड एसी का कोच है, थर्ड एसी का जो किराया है अहमदाबाद से लेकर मुंबई सेंट्रल तक वो है 1330 रुपए। इस ट्रेन में सेकंड एसी का कोच है, सेकंड एसी का जो किराया है वो है 1800 यानी 1845 रुपीज। इस ट्रेन के सेकंड एसी का किराया है अहमदाबाद से लेकर मुंबई सेंट्रल तक। और इस ट्रेन में फर्स्ट एसी का भी कोच है। तो फर्स्ट एसी कोच का जो किराया है अहमदाबाद से लेकर मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन तक वो है 2255 रुपीज। तो ये जो ट्रेन है दुरंतो एक्सप्रेस अहमदाबाद पे आती है, ये रात को 1 बजे ये मिलती है अहमदाबाद पे प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे रात को 1 बजे आती है। 10 मिनट का इसका हॉल्ट रहता है और 1:10 पे ये अहमदाबाद से अपना डिपार्चर ले लेती है। तो चलिए आज की इस ट्रेन जर्नी की शुरुआत करते हैं। और हाँ, एक और बात, इस ट्रेन में पेंट्री कार का कोच नहीं है, इस ट्रेन में पेंट्री नहीं है। इस ट्रेन में एक वो होता है ना, दुरंतो एक्सप्रेस है तो उसमें खाना भी मिलता है। ये खाने वाली दुरंतो एक्सप्रेस नहीं है। इस ट्रेन में केटरिंग का सर्विस अवेलेबल बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है। और अहमदाबाद के बाद इस ट्रेन में खाने पीने का कुछ भी नहीं मिलता है। ट्रेन में ये ट्रेन कहीं नहीं रुकती है और इस ट्रेन में कुछ भी नहीं मिलता है खाने पीने को। तो मैं यही बोलूंगा, अगर आप भी इस ट्रेन में अगर जर्नी करें अहमदाबाद से या हापा से तो अपना खाना पीना जो है साथ लेकर ही चलें। और इस ट्रेन में खाने पीने का वो केटरिंग सर्विस जो होता है ना वो अवेलेबल नहीं है। इस ट्रेन में पेंट्री कार भी नहीं है। तो अगर आप अहमदाबाद से इस ट्रेन में जर्नी करते हैं मुंबई सेंट्रल तक तो अपना अहमदाबाद से स्टेशन से ही खाना पीना साथ कैरी करें, क्योंकि इस ट्रेन में खाना पीना, पानी की बोतल कुछ भी अवेलेबल नहीं मिलता है इस ट्रेन में। तो चलिए आज की इस ट्रेन जर्नी की, आज के इस व्लॉग की शुरुआत करते हैं, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं आ गया अहमदाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन। ये देख सकते हैं आप, अहमदाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन बहुत ही भारी लेवल का, नेक्स्ट लेवल का इसका रीडेवलपमेंट चल रहा है अहमदाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन का। मैं था असारवा से, मैं उदयपुर से आया असारवा से ऑटो लेके मैं यहाँ आया हूँ अहमदाबाद। अब अहमदाबाद से मैं आगे जाऊँगा सपनों के शहर मुंबई। तो चलिए चलते हैं अंदर। तो अभी मैं हूँ अहमदाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन पे, ये देख सकते हैं आप, प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर हूँ, अहमदाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन। और ये इस एसी वेटिंग हॉल में रुका मैं 2 घंटे के लिए, ये यहाँ पे रुका मैं।
तो अभी आएगी मेरी ट्रेन, जिस प्लेटफॉर्म पर आएगी दुरंतो एक्सप्रेस। चलते हैं फिर वहाँ पे। तो अभी मैं बैठा हूँ ये प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे, और ये सामने से जो ये ट्रेन जा रही है, ये है दिल्ली सराय रोहिल्ला बांद्रा टर्मिनल गरीब रथ एक्सप्रेस। इसका डिपार्चर हो रहा है प्लेटफॉर्म नंबर 4 से। और अपनी जो दुरंतो एक्सप्रेस है, हाफा टू मुंबई सेंट्रल दुरंतो एक्सप्रेस, वो भी यहीं आएगी प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे। इसका डिपार्चर हो रहा है। ये गरीब रथ एक्सप्रेस जा रही है। अब इसके बाद हमारी दुरंतो एक्सप्रेस आएगी। दुरंतो एक्सप्रेस में आज हमारी जर्नी होने वाली है। लाइफ में फर्स्ट टाइम मैं दुरंतो एक्सप्रेस में जर्नी करने वाला हूँ। तो ये देख सकते हैं आप, आ गई दुरंतो एक्सप्रेस 12268 दुरंतो एक्सप्रेस। ये है हाफा मुंबई सेंट्रल दुरंतो एक्सप्रेस। आज हमारी इसी में जर्नी होने वाली है। मेरा कोच है B4। तो ये है मेरा कोच B4। आज हमारी जर्नी इसमें होने वाली है, 3rd AC में, हापा मुंबई सेंट्रल दुरंतो एक्सप्रेस। चलिए चलते हैं सपनों के शहर मुंबई सेंट्रल तक जर्नी होने वाली है। पिछली बार मैंने बांद्रा टर्मिनल तक की थी। अब इस दुरंतो एक्सप्रेस का यहाँ अहमदाबाद के बाद अब कोई स्टॉप नहीं है। अब ये नॉन स्टॉप भागने वाली है। मज़ा आएगा इस जर्नी में। मेरा कोच है B4 और मेरी सीट है लोअर बर्थ 25 लोअर बर्थ। बस थोड़ी देर में वे दुरंतो एक्सप्रेस चलने वाली है। ये मेरा कोच है B4 3rd AC में। आज की हमारी यात्रा होने वाली है दुरंतो एक्सप्रेस में। लाइफ में फ़र्स्ट टाइम मैं किसी दुरंतो एक्सप्रेस में ट्रैवल कर रहा हूँ आज। तो चलिए, रात के 1:10 पे हमारी दुरंतो एक्सप्रेस का डिपार्चर हो रहा है अहमदाबाद से, अहमदाबाद जंक्शन रेलवे स्टेशन से, प्लेटफॉर्म नंबर 4 से। ऑन टाइम ये दुरंतो एक्सप्रेस आई, ऑन टाइम ये दुरंतो एक्सप्रेस निकल रही है। तो तैयार हो जाइए एक मस्त धुरंधर ट्रेन जर्नी के लिए। मैं धुरंधर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये दुरंतो एक्सप्रेस है। अब ये मस्त अपना एक्शन दिखाते हुए जाएगी, हर स्टेशन स्किप मारते हुए जाएगी। अहमदाबाद के बाद इसका कोई स्टॉप ही नहीं है। वडोदरा, सूरत, भरूच सब स्किप, कहीं भी नहीं रुकने वाली है। सीधा ये सुबह जाके रुकेगी सपनों के शहर मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन। तो मजा आने वाला है इस जर्नी में। इस व्लॉग को पूरा जरूर देखिएगा, मजा आएगा आप सभी को। तैयार हो जाइए एक और नई ट्रेन जर्नी के लिए, शानदार मस्त धुरंधर ट्रेन जर्नी के लिए।
तो वही दुरंतो एक्सप्रेस स्किप मार रही है वडोदरा जंक्शन। दुरंतो एक्सप्रेस अब स्किप कर रही है भरूच स्टेशन को। भरूच स्टेशन स्किप हो रही है। दुरंतो एक्सप्रेस ने भरूच स्टेशन स्किप कर दिया है। भरूच स्टेशन स्किप करते ही आ गई नदी। हमारी ट्रेन सूरत रेलवे स्टेशन स्किप मारने वाली, तो चलिए आप सभी को सूरत रेलवे स्टेशन का भी स्किप दिखाते हैं। तो अभी हमारी दुरंतो एक्सप्रेस सूरत रेलवे स्टेशन के बिल्कुल आउटर में आके रुक गई है। वैसे इसका टाइम दिखा रहा था कि सूरत रेलवे स्टेशन 4:22 पे स्किप मारेगी, 4 बजे ही आके खड़ी होगी। दुरंतो एक्सप्रेस है, कमाल तो दिखाएगी अपना। प्रायोरिटी मिल रही है इस ट्रेन को, इस रूट पे काफ़ी प्रायोरिटी मिल रही है। तो काफ़ी क्या भागी है ये ट्रेन, क्या भाग रही है, मतलब काफ़ी बिफोर टाइम चल रही है। बढ़िया है।
अच्छी बात है, दुरंतो एक्सप्रेस है, बिफोर टाइम तो चलेगी। और हम जस्ट, हॉर्न बज गया, तो मैं कह रहा था, और हम जस्ट ये दिल्ली सराय रोहिल्ला बांद्रा टर्मिनल गरीब रथ एक्सप्रेस के पीछे पीछे ही चल रहे हैं। वो सूरत रेलवे स्टेशन पे खड़ी हुई है अभी, हम उसके जस्ट पीछे पीछे ही चलते पड़े हैं, एकदम बिल्कुल चिपक के चल रहे हैं, मतलब बिल्कुल एकदम पीछे पीछे ही चल रहे हैं, एकदम पीछे पीछे चलते पड़े। ये दिल्ली सराय रोहिल्ला बांद्रा टर्मिनल गरीब रथ एक्सप्रेस। सूरत रेलवे स्टेशन दुरंतो एक्सप्रेस स्किप कर रही है। ये कोई ट्रेन खड़ी है? सूरत रेलवे स्टेशन स्किप मार दिया। मुंबई सेंट्रल दुरंतो एक्सप्रेस ने।
सो गुड मॉर्निंग हो चुकी है मेरी मेरी फेवरेट सिटी, सिटी ऑफ ड्रीम्स मुंबई में पहुंच गया मैं मुंबई। कौन सी ट्रेन से? हापा टू मुंबई सेंट्रल दुरंतो एक्सप्रेस से, थर्ड एसी में मैंने जर्नी की। जर्नी काफ़ी अच्छी रही, काफ़ी अच्छी जर्नी रही, सुपर कंफर्टेबल जर्नी रही। मैंने अंदर से इंटीरियर नहीं दिखाया, मुझे पता है सेम ही है, मतलब जैसे सुपर फास्ट एक्सप्रेस ट्रेनों का जो थर्ड एसी का जो नॉर्मल जो इंटीरियर होता है वैसा ही है। हाँ, बस सीटें थोड़ी ज़्यादा मोटी थी, मतलब ज़्यादा कंफर्टेबल थी। तो मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 5 पर ये ट्रेन आई है, दुरंतो एक्सप्रेस 5 पर ही आती है ये। और 8:05 का ऑफिशियल टाइम है इस ट्रेन का यहाँ पर आने का। सुबह के 8 बजे ये ट्रेन यहाँ पर आ गई। मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन में पहली बार आया हूँ, फर्स्ट टाइम आया हूँ यहाँ पे। तो चलिए आज के इस व्लॉग को भी एंड करते हैं। थैंक्स फॉर द वॉचिंग, बाय बाय।